अरे मेरा घर कहाँ चला गया? मैं कब से उसको ढूंढ रहा हूँ। ये रहा, मुझे मेरा तरबूज वाला घर मिल गया। अरे नहीं नहीं मोन्टू, ये मेरा सेब वाला घर है, तुम कहीं और जाकर ढूंढो, शायद यही है मेरा तरबूज वाला घर। अरे पागल चल, ये मेरा ब्लूबेरी वाला घर है, तू तेरा घर कहीं और जाके ढूंढ। अरे मेरा घर कहाँ चला गया? मुझे तो बहुत जोर से पॉटी आया है, जल्दी जल्दी मेरा घर को ढूंढता हूँ। लेकिन उससे पहले तुम लोग बताओ, तुम लोग का पैसा चाहिए या अपने मम्मी का प्यार? जो मम्मा से प्यार करते हो वो लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट पे आई लव मम्मा लिख दो। अरे बाप, मुझे तो मेरा घर मिल गया, अब जल्दी से घर जाके पॉटी करता हूँ।